नमस्कार, मैं श्याम भोईर आपका इस वीडियो में स्वागत करता हूं। मैं इस समय मुंबई में स्थित आरे जंगल में हूं। दोस्तों, अगर आपको खांसी या बलगम से परेशानी है तो आप इसका काढ़ा बनाकर पीने से 2-3 दिन में नेचुरल ठीक हो सकते हैं। इसे हम आड़ोसा या अडूसा कहते हैं। तो चलो शुरुआत से देखते हैं इससे काढ़ा कैसे बनेगा। तो दोस्तों, ये है आड़ोसा का पेड़। तो उसके हम लोग आगे के पत्तियाँ ऐसे ले लेंगे। मैं दिखाता हूँ। ऐसे करके हम लोग आगे के पत्तियाँ तोड़ेंगे। ये रहे। तो दोस्तों, काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले तो लगेंगी आड़ूसा की पत्तियाँ जो हमने तोड़ लाई हैं, पानी और एक बर्तन जिसमें काढ़ा बन सके, और चूल्हा भी जल चुका है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बर्तन को चूल्हे पे रखेंगे और फिर उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। फिर आड़ूसा की 4-5 पत्तियाँ ऐसे तोड़ के इसमें हम लोग डाल देंगे। ये हो गया। फिर इसको गर्म करने के लिए रखेंगे और 10 मिनट बाद ये थोड़ा सा इसका कलर हल्का पीला होने लगेगा। लगभग 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं इसका रंग हल्का पीला हो चुका है, मतलब हमारा काढ़ा तैयार है। तो हम इसे चूल्हे से उतार के नीचे रखेंगे। दोस्तों, आड़ूसा का काढ़ा बहुत कड़वा होता है, पर इसके औषधि गुण शरीर के लिए बहुत उपयोगी होते हैं। आड़ूसा भले ही स्वाद में कड़वा हो, लेकिन इसके औषधि गुण हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद है। दोस्तों, ऐसे बहुत सारे वीडियोस मैं आपके लिए लेके आऊँगा। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जोहार।